आज हम जेजेड के इन टैंक क्लीन करेंगे। सबसे पहले इनके नट खोलने हैं। अक्सर बाइक खोलते हुए तोड़ देते हैं, इसलिए मैंने कहा वीडियो बना के ना लोगों को भी बता दें ताकि भाइयों का नुकसान ना हो। और आज के बाद कोशिश करेंगे तकरीबन हर काम की ना हम वीडियो बना के यूट्यूब पे शेयर करें ताकि दूसरे भाई भी इससे फ़ायदा उठा सकें। ताकि छोटे मोटे फॉल्ट ना लोग खुद सही कर लें, बजाय हम किसी इंजीनियर को एक्स्ट्रा पेमेंट करें। जैसे ये जेजेड मशीन आज हम पूरे रेस्टोरेशन कर रहे हैं इसको बिल्कुल हम ज़ीरो से तैयार कर रहे हैं। मशीन देखें हमने ना अभी ये आई है, इसकी कंडीशन देखें। हम इसको इंशाल्लाह बिल्कुल 0 मीटर टाइप बनाएंगे। इसके तमाम पार्ट्स ओरिजिनल इस्तेमाल करेंगे। असलाम भाई ये दिखाएं, ये टैंक प्यार के साथ आपने ये खोलें क्योंकि ग्लास टैंक होते हैं तो इनको बड़ी एहतियात के साथ इनको बाहर निकालना है। ठीक है, उसके बाद नीचे ये रबड़ होती है, इसका आपने ख़ास ध्यान रखना ये डैमेज ना हो। अगर ये डैमेज हो तो फिर ये इसमें लीकिंग आ जाएगी जो फिर बाद में कवर नहीं होगी। लेकिन लोगों को अल्लाह के रंग लगते हैं, हमें इनके रंग लग गए। इसको प्यार के साथ हमने बाहर रख देना। बुरश देना। ये ग्लास का पेस्ट होता है, इसको बिल्कुल एहतियात के साथ करना है ताकि ये डैमेज ना हो। हल्का सा भी इसमें क्रैक आ गया तो ये हमारा नेगेटिव प्रेशर सिस्टम काम नहीं करेगा, जिससे हमें प्रिंटिंग में मसाइल आएंगे। तो माशाल्लाह लियाकत भाई भी कर रहे हैं। बिल्कुल एहतियात के साथ फिट करना है, क्रैक ना हो जाए। ये ग्लास हमारे बिल्कुल साफ हो गए हैं। ये देखें,
ये हमारे फ्लोट स्विच हैं जो टैंक में इंक फिल होने पे पंप को बंद कराते हैं। इसके बाद हम मीटर से ना इनको भी चेक कर लेंगे ये काम सही कर रहे हैं या नहीं। मीटर दें। ये हमारी फिटिंग बिल्कुल अच्छे तरीके से साफ़ हो गई है। इसके बाद अब हम इसको मीटर से चेक करेंगे, उसके बाद इसको फिट करेंगे। सबसे पहले मीटर को कंटिन्यूटी पे रखना है, उसके बाद इसके दोनों पॉइंटों पे हमने मीटर लगा के इसको चेक करेंगे। ये ऑफ हो गया, ऑन, ऑफ। ये वाला सेंसर हमारा ठीक है। दूसरा चेक करते हैं। ये तार सही नहीं लगी। ये भी हमारा वर्क ठीक कर रहा है। अब हम इसको फिट करेंगे। सबसे पहले हमने इसमें ग्लास लगाने हैं, वापस इसके रबड़ चेक करेंगे। इसको बिल्कुल ऐसे प्रॉपर तरीके से राउंड के साथ बिठा लेंगे। उसके बाद इसमें ग्लास डालेंगे एक। अच्छा, इसका हम पाइप दोनों इस साइड पे रखने हैं। क्योंकि ये प्लेट लगाते वक्त आपने कनेक्शन का खास ध्यान रखना है ताकि बाद में परेशानी ना हो। उसके बाद इसके वाशर लगाएंगे। वाशर देना। सबसे नीचे हमने ये बड़ी वाशर रखनी है, एक एक। उसके बाद सब में एक एक स्प्रिंग वाशर। उसके बाद इस पर नट लगाने हैं।
उसके बाद इसको हम बराबर पे टाइट करेंगे। इसकी कसाई बिल्कुल एहतियात के साथ करनी है। अगर आपने ज़्यादा की तो इसकी जो ग्लास वाला टैंक है वो क्रैक हो जाएगा। ये वाला हिस्सा बहुत ही सेंसिटिव होता है। बिल्कुल एहतियात के साथ इसको बराबर पे करेंगे। ये कंप्लीट हो गया। अब इसको हम बाहर से भी वॉश करेंगे, उसके बाद ये रेडी फॉर यूज़ है। उसके बाद हम इसको मशीन में इंस्टॉल करके इसको चलाएंगे। ओके हो गया, गुड।